आपने कभी सोचा है आपका क्यों दिल करता है पहाड़ों में जाने का, आबशारों में जाने का? मिट्टी जहाँ पर होती है, मिट्टी की खुशबू, बारिश की भीनी भीनी खुशबू, आपकी इससे एक नेचुरल कशिश क्यों है? आप क्यों उस जगह पे जाके आपकी आंखों को तरावत मिलती है और आप एक सुकून फील करते हो और इस तरह के पोज बना के, ऐसे वाला पोज बना के फोटो खिंचवाते हो? आप जन्नत से आए हो, जन्नत की जितनी शक्लें हैं आपको वहां मजा आता है। ये ईंट पत्थर वाली लाइफ आपको सुकून नहीं देती। आप उन जंगलात, उन पहाड़ों, उन सब्जाजारों की तरफ जाते हो, आप जन्नत से आए हो। हर इंसान का एक कनेक्शन है इस तरह की जगहों पे जो उसे एक मजा आता है, वो फीलिंग उसके अंदर है क्योंकि वो वहां से आया है। तुमने